भाई क्या आप भी किसी भी कॉन्टेक्ट नंबर पर अपना फेवरेट रिंगटोन लगाना चाहते हैं? तो भाई ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। ये वीडियो भाई बिल्कुल भी स्किप मत करना। सिंपल दोस्तों, हमको अपने कॉन्टेक्ट में आ जाना है। उसके बाद जिस भी कॉन्टेक्ट पर फेवरेट रिंगटोन लगाना है उस पर टैप करेंगे। टैप करेंगे, थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, एक कॉन्टैक्ट रिंगटोन का ऑप्शन दे रहा है। ठीक है, अब इस पे सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ऑन दिस डिवाइस पे टैप करेंगे। ठीक है, अब हमारे मोबाइल में जितना भी सॉन्ग रहेगा उसको यहाँ पे शो कर देगा। ठीक है, तो मान लीजिए हमको कोई सॉन्ग लगाना है। ठीक है, तो मान लीजिए मैंने ये लगा दिया। ठीक है, अब ये सॉन्ग लग गया। ठीक है, बस दोस्तों इतना सा ही आप लोगों को करना है, इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है। अगर कोई भी दिक्कत आए आपको तो आप लोग कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे।